नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज बात करेंगे हम ऐसी कुछ मेडिसिन्स की जिनके लिए बहुत ज़्यादा लक्षण लेने की आवश्यकता नहीं है आपको, क्योंकि डॉक्टर्स एक अनुभवी होता है, उसको किस तरीके से केस टेकिंग करनी है पेशेंट की, क्या क्या लक्षण पूछने हैं, तो वो बहुत अच्छी तरीके से जानता है। लेकिन एक पेशेंट यानी कि जो यूज़र है, जिसको ज़रूरत है मेडिसिन्स की, जिसको प्रॉब्लम हो रही है और ज़रूरत है मेडिसिन्स की, तो वो केस टेकिंग के बारे में शायद इतना न जानता हो। तो ऐसी कंडीशन में यानी कि हमें खांसी हो रही है और हमें मेडिसिन लेनी है होम्योपैथी की, डायरेक्ट हम कैसे मेडिसिन परचेज करके और उसको लें और सही हो जाएं, ऐसे कुछ लक्षण मैं आपको होम्योपैथी के बताऊंगा, जो हमारी अब तक की प्रैक्टिस में एक निचोड़ है कि ये इस तरीके का सिम्टम्स हो, ये मेडिसिन लीजिए और आपको हाथों हाथ ही आराम आ जाएगा। आप हैं, आपके बच्चे हैं, आपके परिवार में बुजुर्ग हैं, हर तरीके के व्यक्ति को, महिलाएं हैं, माता बहनें हैं, कोई बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट लेने की आवश्यकता नहीं होती, ना ही कोई इन्वेस्टिगेशन कराने की ज़रूरत है। कुछ लक्षण हैं, आप गौर से सुनिएगा, समझिएगा और मेडिसिन लीजिएगा। दोस्तों, खांसी आ रही है, खांसी भी मैंने 3 टाइप की कर दी है, थोड़ा सा तीनों में आप अंतर रखिएगा। और तीनों की मेडिसिन 3 से 4 मेडिसिन ही है टोटल, जो आपको इंस्टेंटली यानी कि शाम को मेडिसिन लेंगे, सुबह तक आपको काफ़ी राहत मिल जाएगी और 72 घंटे से लेके और लगभग 150 घंटे यानी कि 3, 4, 5 या लास्ट 6 दिन तक आपकी अच्छा खासा इम्प्रूवमेंट आ जाएगा। जो खांसी पिछले कई महीनों से या हर सीजन में लंबे समय तक चलती है। हाँ दोस्तों, पहली मेडिसिन है कलकेरिया कार्व। जी हाँ, कलकेरिया कार्व 30 पोटेंसी लेनी है, सुबह शाम लेनी है, 10-10 बूंदें पानी में डाल के पीना है। इसके लक्षण क्या हैं वो मैं बता देता हूँ। कलकेरिया कार्व के जो लक्षण हैं, खांसी आती कैसी है, खांसी एक बार ठसका, मतलब एक बार ठसका आ रहा है, ठस ठस कर रहा है ऐसे सिर्फ एक बार एक ठसका आएगा, एक बार उठेगी। इसको हम अपने मेडिकल में पैरोक्जिम्स बोलते हैं, पैरोक्जी मल करके, यानी कि एक ठसका आना। इसके लिए कोई एक्स्ट्रा आपको लक्षणों की ज़रूरत नहीं है, पेशेंट हॉट है कैसा है ये पेशेंट को ध्यान देने की ज़रूरत भी नहीं है और वो दे भी नहीं पाएंगे, क्योंकि उनके हिसाब से सब ये परे है। सिंगल ठसका है कलकेरिया कार्ब, सुबह शाम कुछ डोजें दें और आपको बेहतर आराम आ जाएगा। दोस्तों, दूसरी मेडिसिन है जिसमें खांसी सिर्फ 2 बार आएगी, रिपीट हो सकती है लेकिन गैप से रिपीट होगी, लेकिन एक बार में 2 ठहाके मारेगा ऐसी मेडिसिन, ऐसी खांसी के लिए जो मेडिसिन है वो है मर्कसोल। ये खांसी अधिकतर रात को ज़्यादा परेशान करती है, दिन में ठीक ठाक रहता है। जैसे कहते हैं कि बच्चा सारे दिन खेलता कूदता मस्त है, बिल्कुल खांसी नहीं आती। रात को जैसे खाएगा पिएगा बिस्तर पे जाएगा, खांस खांस के जान निकल जाएगी, रात भर वोमिटिंग करता रहता है। तो ऐसे लक्षणों में सबसे बेस्ट मेडिसिन मर्कसोल 30, 10-10 बूंदें पानी में डाल के सुबह शाम कुछ दिन देंगे, खांसी आपकी कम होती चली जाएगी। जिप पे डालना है, 2 से 5 बूंदें आप ले सकते हैं, किसी भी एज का व्यक्ति ले सकता है। डोजें लगभग बराबर ही होती है, क्योंकि 2 बूंदें और 5 बूंदों में ज़्यादा अंतर नहीं होता है। ध्यान रखिएगा, 2 बार खांसी आएगी। मर्कसोल रात में एग्रावेशन हो जाता है, दिन में बिल्कुल परफेक्टली सही होता है। दोस्तों, तीसरी मेडिसिन है स्टेनम। स्टेनम में खांसी के 3 ठसके आएंगे देखा होगा आपने, अपने बुजुर्ग हैं या आप स्वयं को भी कभी भी हो, 3 बार ठहाके आएंगे और 3 ठसका या 3 ठहाके में आपको मेडिसिन जो चूज़ करनी है वो है स्टेनम। और ये खांसी जान निकाल देती है 3 ठसके मारने के बाद में। जब अगली बार आएगी तो कुछ समय रुक के आएगी, लेकिन आती रहती है। रात में ज़्यादा परेशान करेगी, गर्म चीज़ों से ज़्यादा परेशानी आती है और बोलने में बिल्कुल कमजोरी महसूस करता है, बोल नहीं पाता, ऐसा लगता है इससे दम निकल गया, आंख में आंसू आ गए। स्टेनम 30 सुबह शाम 10-10 बूंद पानी में मिला के आधा कप में, और टंग पे लेनी है तो 2 से 5 बूंदें आप सुबह शाम ले सकते हैं। इसी के साथ एक मेडिसिन और है जिसमें भी 3 ठहाके आते हैं,
वो मेडिसिन है कुप्रमेट। गीला बलगम होता है, खरखराहट आती है, इससे पानी से बोतल निकलता है, सॉरी, बोतल से पानी निकलता है खड़खड़ खड़खड़ करके, उस तरीके से इसमें आवाज आती है कफ की, पीला कफ होता है। स्टेनम में जब तक बलगम ना निकल जाए, वो ठहाके आपको थोड़ी थोड़ी देर बाद आते रहेंगे और खतरनाक वाले आते हैं। कफ निकलेगा, आराम आ जाएगा। तो दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अपनों के बीच ज़रूर शेयर कीजिए, क्या पता उन्हें आपसे भी ज़्यादा ज़रूरत हो। ये हमारे पूरे अब तक की जितनी भी हमारी पढ़ाई है, प्रैक्टिस है, उसका निचोड़ 5-6 मिनट में आपको हम 20 साल का निचोड़ निकाल के दे देते हैं। थैंक यू दोस्तों।